सर, आप फैमिली के हेड हैं, ऐसी बातें करना आपको शोभा नहीं देता। बिल्कुल शोभा नहीं देता मैडम। वो नांगलोई वाली जो है वो बाइक पर ऐसे नहीं बैठती है, ऐसे बैठती है। जैसे भी बैठती है आप बैठ जाइए। दीदी ऐसे बैठने वाली लड़की उपला थाप पाएगी क्या? पापा जी हम बहुत बढ़िया थापते हैं। अरे वो उपला क्यों थापेगी? 75 मुर्रा और 60 फुर्ती भैंसे हैं उनके तवेले में। अरे तुम्हारे खानदान में वॉशिंग मशीन तक नहीं है, और उनकी डेयरी में लस्सी तक वॉशिंग मशीन में घुटती है। तो इसीलिए मंडी से ब्लूबेरी ली जा रही थी। गुड्डो